हम पति पत्नी ये शपथ लेते हैं हमेशा एक साथ रहेंगे। तुम मेरी आज्ञा का पालन करोगी। अरे मतलब हाँ, कभी कभी ना करना चलेगा। कभी कभी मैं इनकी आज्ञा का पालन करूंगी। और हमेशा मुझे अच्छे अच्छे पकवान बनाकर खिलाओगी। और इसी के साथ कभी हम पति पत्नी लड़ाई नहीं करेंगे। अरे यार, कर लिया करना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। मैं कभी कभी छोड़ दिया करूंगी लड़ाई करना। और आप कभी पराई स्त्री पर नजर नहीं डालेंगे। ये तो यार गलत बात है, ये हमारे साथ अन्याय है। हम तुम्हारी सब मान रहे तो मैं एक ना मानो। कमू देख लें, देख करियो।